अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड। आज हम बनाएंगे फ्रोज़न फ्राइज़। बच्चे बड़े सबके फेवरेट। जैसे ही फ्राइज़ की खुशबू आती है फ़ौरन से खाने को मन करता है। घर में बनाएं, स्टोर करें और जब तक मर्ज़ी इस्तेमाल करें। ना तो इनका टेक्सचर ख़राब होगा और ना ही टेस्ट में फ़र्क आएगा। आज की वीडियो में मैं आपके साथ तमाम सीक्रेट शेयर करूँगी जो कमर्शियल फ्रोज़न फ्राइज़ में यूज़ किए जाते हैं। और इसके लिए मैंने लिए हैं 5 किलो आलू, और आलू आप देख रहे हैं कितने रेड रेड से हैं, प्यारे प्यारे से हैं। इस तरह के आपने आलू लेने हैं। आलू आपने अच्छे वाले लेने हैं। बिल्कुल भी हमारे फ्राइज़ काले नहीं होंगे, नरम नहीं पड़ेंगे, और जब तक आप इन्हें रखेंगे ये क्रिस्पी मज़ेदार रहेंगे। आलूओं को पहले आपने अच्छे से धो लेना है क्योंकि इस पर काफ़ी मिट्टी लगी होती है। और उसके बाद मैंने इसको पील ऑफ कर लिया है, और पील ऑफ करने के बाद मैंने इनको गोल गोल सी कतलियों की शक्ल में काट लिया है। ये देख लें, आपने बहुत बारीक भी नहीं काटने और बहुत मोटे भी नहीं काटने। अब मैंने तमाम आलू को फ्राइज़ की शक्ल में काट लिया है। उसके बाद और आपने इस चीज़ का ध्यान रखना है कि जैसे ही आलूओं को आप कटिंग करें या पील ऑफ करें और इन्हें पानी में डालते रहें। आपको पता है आलू को आप पानी से बाहर रखेंगे तो फ़ौरन काले पड़ने शुरू हो जाते हैं, और आपने इस बात का ध्यान रखना है। अब मैंने एक पतीले में पानी गर्म किया है। पानी को पहले अच्छे से गर्म कर लें और उसके बाद मैंने इनमें फ्राइज़ डाल दिए हैं। पानी को अच्छे से गर्म करके इसमें फ्राइज़ डालने हैं। ठंडे पानी में आपने फ्राइज़ नहीं डालने। अब 2 से 3 मिनट इसको बॉयल करना है। 3 मिनट बाद मैंने फ्राइज़ को गर्म पानी से निकाल लिया है, और अब मैं इनको ठंडे पानी में डाल रही हूँ, और अब 5 मिनट के लिए मैंने इन्हें ठंडे पानी में डिप करना है। ये स्टेप आपने ज़रूर फॉलो करना है और इसे आपने बिल्कुल भी स्किप नहीं करना। आलूओं को गर्म पानी से निकाल कर फ़ौरन ठंडे पानी में डाल देना है। जो नेक्स्ट स्टेप है वो भी हमारा बहुत अहम है। 5 मिनट के बाद मैंने फ्राइज़ को ठंडे पानी से निकाल लिया है, और अब मैंने इन्हें किचन टॉवल पर डाल दिया है, और अब मैं अच्छे से इनको ड्राई करूँगी। अब हमने कोटिंग करने से पहले इस चीज़ का ध्यान रखना है कि हमारे जो फ्राइज़ हैं वो एक तो नॉर्मल टेम्परेचर पर आने चाहिए, और दूसरा इनमें पानी बिल्कुल नहीं होना चाहिए। ये बिल्कुल ड्राई होने चाहिए। और अब फ्राइज़ मेरे ड्राई हो गए हैं बिल्कुल, और नॉर्मल टेम्परेचर पर भी आ गए हैं, और अब मैं इस पर करूँगी मज़ेदार सी कोटिंग। हमारे पास 5 किलो के फ्राइज़ हैं, और उस पे मैं डाल रही हूँ 1 कप मैदा, 1 कप चावल का आटा, 1 कप कॉर्नफ्लोर और 1 कप बेसन। चावल का आटा जो है हमारी फ्राइज़ को काफ़ी टाइम तक क्रिस्पी और मज़ेदार रखेगा। और स्पाइसेस में मैं डाल रही हूँ 3 टेबलस्पून मैंने इसमें डाला है चिली फ्लेक्स, 3 टेबलस्पून ही मैंने इसमें डाला है सूखा धनिया पाउडर, 3 टेबलस्पून मैंने इसमें डाला है काली मिर्च का पाउडर, 1 टेबलस्पून सफ़ेद नमक और 1 टेबलस्पून काला नमक। नमक जो है वो आप अपने हस्बे ज़रूर डाल सकते हैं, और बाकी जो क्वांटिटी है चीज़ों की वो आपने यही रखनी है, बिल्कुल परफेक्ट है। अब इन्हें अच्छे से हमने कोट करना है। अच्छे से आप इसे मिक्स करें। तमाम फ्राइज़ पर अच्छे से कोटिंग होनी चाहिए, और आप ये देखें बहुत अच्छे से तमाम फ्राइज़ पर कोटिंग हो गई है। बड़ा अच्छा सा हमारा मटेरियल लग गया है, और अब मैं इनको स्टेन करूँगी, और तमाम एक्सेस जो मैदा है वो हम साइड पे कर देंगे। और अब ये देखें कितने अच्छे से हमारे फ्राइज़ रेडी हो गए हैं फ्रेंड। बहुत ही मज़े के, बहुत देर पा, और इनका टेस्ट बहुत आला है। आप इन्हें आराम से 2-3 महीने यूज़ कर सकते हैं। और अब मैं इनके पैक बना रही हूँ। बाज़ार से 2-3 तरह की पैकिंग मिल जाती है, ज़िप-लॉक मिल जाता है, और काफ़ी तरह की पैकिंग मिल जाती है। जिस तरह से आम से पैकिंग जिसमें सूट वगैरह आते हैं, वो भी ऊपर से लॉक हो जाता है, आप वो पैकिंग भी ले सकते हैं। और इस तरह की आप पैकिंग्स लेकर अपनी मर्ज़ी की इनमें जितनी भी आपकी ज़रूरत है उसके मुताबिक आप इसके पैक बना लें। मैंने 5 किलो में 8 पैक बनाए हैं, आप 10 भी बना सकते हैं, 5 भी बना सकते हैं। और अब मैं इनको फ्रीज़र में रख रही हूँ, और ये कुछ दिन के बाद मैंने ये देखिए फ्रीज़र से निकाले हैं, और अब मैं इनको फ्राई करके दिखाती हूँ आपको। और इसका फ्राई करने का तरीका ये है कि आपने इनको फ्रीज़र से निकालना है और 5 मिनट के लिए बाहर रख दें। थोड़ा-सा नॉर्मल हो जाएँगे ये, और फिर आपने ऑयल को अच्छे से गरम करना है, और उसके बाद इनमें फ्राइज़ डाल देने हैं। ज़्यादा चम्मच नहीं चलाना, एक बार आपने इनको सेट करना है और बस इनको छोड़ देना है, और अब जैसे ही ये फ्राई होने लग जाएँ, आपने फ्लेम मीडियम कर देना है। बहुत ही मज़ेदार, क्रिस्पी और टेस्टी आपके फ्राइज़ रेडी हो जाएँगे। तो फ्रेंड, कैसी लगी आपको मेरी आज की रेसिपी? मुझे यकीन है आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई होगी। आपने इसको ज़रूर ट्राई करना है और अच्छे-अच्छे कमेंट्स भी देने हैं। वीडियो को शेयर और लाइक भी कर दीजिएगा, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ फटाफट से कर दें। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।